ये सेब खाकर ऊँट की सवारी करने के लिए जाऊंगा। मैं यह आम खाकर गाय की सवारी करने के लिए जाऊंगी। चिंटू और चिंकी, तुम दोनों घर पर ही रहो, तुम जानवरों से नीचे गिर सकते हो। नहीं मम्मी, मैं नहीं गिरूंगा, मैं जाऊंगा। मम्मी मैं भी जाऊंगी। कालिया बैठा हुआ था कि एक नाग की नजर कालिया पे पड़ी। नाग बहुत खुरापाती था। नाग ने कालिया के पैर में काट लिया। नाग को खुरापात करते देख कालिया के अंदर का हरामीपन जाग गया। कालिया बोला, जोर से दांत गड़ा। नाग ने फिर से फन कालिया के पैर में मारा। कालिया फिर बोला, मजा नहीं आ रहा, और जोर लगा। इस बार नाग गुस्से से तिलमिला गया। नाग ने और जोर लगाकर कालिया के पैर में अपने दांत गड़ा दिए, पर कालिया रोने की जगह जोर जोर से हंस रहा था। नाग के स्वर का बांध टूट गया। नाग ने अपने जिस्म की पूरी ताकत समेटी और अपना फन कालिया के पैर में धंसा दिया। नाग ने ये बार इतनी तेज किया था कि कालिया को तो कुछ नहीं हुआ, पर नाग के कुछ दांत टूट गए। नाग रोते हुए कालिया से बोला, भाई मेरे कांटे का तुझ पर असर क्यों नहीं हो रहा? अब हरामी कालिया शांत लहजे में बोला, क्योंकि मेरा एक पैर नकली है। एक शेर अपनी आखिरी सांसें गिन रहा था। बेबस लाचार खड़ी शेरनी अपने पति को देख दहाड़ लगा लगा कर रो रही थी। शेर चंद सांसों को समेटकर शेरनी से बोला, मैं जा रहा हूँ, तुम मेरी मौत का बदला जरूर लेना। ये बोल शेर ने दम तोड़ दिया। जैसे तैसे दिल पक्का करके शेरनी ने शेर को दफना दिया। रात हुई। शेरनी अपनी गुफा में लेटी कुछ सोच रही थी। अगले दिन शेरनी अपने पति के खूनी की तलाश में निकली। अब शेरनी जिससे भी खूनी के बारे में पूछती तो वो नहीं जानता बोल दे रहा था। दिन बीते, महीने बीते, और इसी तरह 3 साल बीत गए। एक रोज एक शिकारी जंगल में आया। शिकारी खुद से ही बड़बा रहा था। आज से 3 साल पहले एक शेर का मैंने शिकार किया था, पर वो घायल होने के बाद भी मेरे हाथ से निकल गया था। शेरनी ने शिकारी की बात सुन ली। शेरनी समझ गई, यही मेरे पति का खूनी है। शेरनी ने बिना देर किए शिकारी को मार डाला। कालिया गर्लफ्रेंड बनाने के लिए तरह तरह के कारनामे कर रहा था, पर बदकिस्मती से कोई बंदी कालिया से सेट नहीं हो रही थी। तभी कालिया के सामने सब्बो घसीटा लाल से बोली, बाबू चलो पार्क में घूम के आते हैं। कालिया जले भुने दिल से बोला, ऐसा करूँगा जादू टोना, मर जाएंगे सबके बाबू सोना। एक शेर अपनी आखिरी सांसें गिन रहा था। बेबस लाचार खड़ी शेरनी अपने पति को देख दहाड़ लगा लगा कर रो रही थी। शेर चंद सांसों को समेटकर शेरनी से बोला, मैं जा रहा हूँ, तुम मेरी मौत का बदला जरूर लेना। ये बोल शेर ने दम तोड़ दिया। जैसे तैसे दिल पक्का करके शेरनी ने शेर को दफना दिया। रात हुई। शेरनी अपनी गुफा में लेटी कुछ सोच रही थी। अगले दिन शेरनी अपने पति के खूनी की तलाश में निकली। अब शेरनी जिससे भी खूनी के बारे में पूछती तो वो नहीं जानता बोल दे रहा था। दिन बीते, महीने बीते, और इसी तरह 3 साल बीत गए। एक रोज एक शिकारी जंगल में आया। शिकारी खुद से ही बड़बा रहा था। आज से 3 साल पहले एक शेर का मैंने शिकार किया था, पर वो घायल होने के बाद भी मेरे हाथ से निकल गया था। शेरनी ने शिकारी की बात सुन ली। शेरनी समझ गई, यही मेरे पति का खूनी है। शेरनी ने बिना देर किए शिकारी को मार डाला।